मेरी मोहब्बत को सिर्फ इतना मुकाम मिल जाए, मेरी मोहब्बत को सिर्फ इतना मुकाम मिल जाए, जब जब तेरी याद आए कहीं आसपास सिगरेट की दुकान मिल जाए। तुम्हारा रोक टोक करना पसंद है मुझे, मुझ पर रोक टोक लगाया करो। और इतनी नफरत है तुम्हें मेरी सिगरेट से, तो जब भी तलब उठे मुझे अपने होंठ मेरे पास लाया करो। और जाने मन ये सिगरेट तो 5 मिनट में बुझ जाती, पर तुम जब भी आओ तो 5 घंटे से पहले मत जाया करो। कि मेरी आदतें इतनी खराब है कि पानी भी पीऊं तो लोग शराब समझते हैं। मेरी आदतें इतनी खराब हैं कि पानी भी पीऊं तो लोग शराब समझते हैं। मैं चुप रहता हूँ, ज्यादा बोलता नहीं, तो ये 2 कौड़ी के लोग खुद को मेरा बाप समझते हैं।